गांव में जो है नशा और चीज़ें हैं कुत्ता गोली अल्पा ज़ुलम है गांजा है और इसी तरह मिलावटी चीज़ें खाने पीने की बहुत बड़े पैमाने के ऊपर उसकी खरीदो फरोख्त तो होती है इस सिलसिले के अंदर डिपार्टमेंट की तरफ से कोई कार्रवाई होती है क्या ये मेरा एक पहला प्रश्न है दूसरा प्रश्न ये है कि कुत्ता गोली की वजह से और नशा और चीज़ों की वजह से पूरी आने वाली नस्ल तबाह बर्बाद हो रही है इस सिलसिले में नासिक ज़िले के अंदर नासिक शहर के अंदर फूड एंड ड्रग्स नारकोटिक का ऑफिस है मालेगाँव में उसका कोई ऑफिस नहीं है और ऑफ़िस ना होने की वजह से पुलिस डिपार्टमेंट की तरफ से कोई सही तरीके पर कार्रवाई नहीं होती इस तरह का कारोबार करने वाले अगर पकड़े भी जाते हैं तो कार्रवाई सही ना होने की वजह से वो छूट जाते हैं इस तरह नकली कारोबार कारोबार करने वाले और आने वाली नस्लों को तबाह बर्बाद करने का जो प्रोग्राम है इस पर कोई सरकार की तरफ से कार्रवाई की जाएगी क्या अध्यक्ष महोदय कुत्ता गोली कुत्ता गोली कुछ एक टैबलेट थे, थे अल्प्रोजोलम टैबलेट नशा तो महत्व का जो बात आपने यहाँ पर रखा है जो ठीक है तो राहुल देश सद्या मानस बोला आ, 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 उ, जो महत्व का जो आपने यहाँ पर पूछा है सवाल कुत्ता गोली का बाद में देता हूं पहले वो तो बता दिया उन्होंने पूछा कुत्ता गोली के बारे में जब जवाब दूंगा महत्व उन्हें वो जब आप प्रश्न पूछेंगे तब मैं बताऊंगा अभी उनका जो प्रश्न है ना उस पर मैं जवाब देता हूँ महत्व का यानी यहाँ पर जो आपने पूछा है प्रश्न कि कुत्ता भी जाऊंगा गोली भी दूंगा आपको तो ये जो चीज है कि आपने जो पूछा है यहां पर कि यहाँ पर कोई कार्रवाई होता नहीं जो इक्का जो फ्राई मसाला है उसके हमने करीब करीब 800 सौ उन्होंने हिंदी में पूछा तो हिंदी में जवाब दूंगा उन्होंने जो भाषा में बोला जो भाषा में बोला वही भाषा में बोलूंगा गोंडे में जवाब दोगे गो तो गोंडे में भी दूंगा माड़े में बोले तो माड़े में भी दूंगा तेलुगू में बोलो तो तेलुगु में दऊंगा ते ते नहीं नहीं इंग्लिश में बोलो तो इंग्लिश में जो जो भाषा चाहिए महाराष्ट्र में चलता है वही भाषा में दूंगा संस्कृत नहीं आता अपने को। फ्रेंच में बोले तो फ्रेंच में दूंगा नहीं मगर मंत्री महोदय फ्रेंच में बोलने की इजाजत मैं आपको नहीं दे सकता इस सभागृह में जो अधिकृत लैंग्वेजेस है उसमें ही आप जवाब दे सकते हो <laughs> तो टिक्का फ्राई मसाला जो आपने बताया करीब करीब हमने 800 केसेस हमने उसमें चौकसी में पाया गया अब करीब करीब 2400 का हमने उस माल को जब्त किया है उसका सैंपल भी लिया हमने मिर्ची पाउडर के बारे में भी आपने बताया उसका उसका भी हमने जांच किया और उसमें पाँच किलो हमने जब्त किया एक लाख इकसठ हज़ार का है कीमत सिंथेटिक जो पाउडर उसमें मिक्स किया जाता है वो करीब करीब आठ पॉइंट हमने जब्त किया है और तीन हज़ार 740 रुपए का वो माल हमने यहाँ जब्त किया टोटल हमने करीब करीब 610.5 केजी के जी हमने जब्त किया है और एक एक लाख नव्वे हज़ार के करीब करीब हमने वो आ, माल हमने जब्त किया और प्राप्त किया है यहाँ पे जो आपने बताया कि अधिकारी कम है अधिकारियों के बारे में हमने यूपीएससी से हमने मांगनी किया और करीब करीब तीन महीने के अंदर हमारे अधिकारी आएंगे तब हम वहाँ पर कुछ ना कुछ अधिकारी हम दे सकेंगे एक फिर भी आपका अगर आग्रह होगा तो कहीं ना कहीं से एक अधिकारी निकाल कर हम वहाँ पर व्यवस्था करेंगे मालेगांव में ये देने की व्यवस्था हम कर सकते हैं और जो भी है यहाँ पर जो कुत्ता गोली के बारे में आपने बताया कुत्ता और गोली उसके बारे में भी हमने व्यवस्था किया है करीब करीब कुत्ता गोली का करीब करीब ग्यारह हजार पाँच सौ पैंतीस गोली हमने जब्त किया है और इसमें करीब करीब गुने हमने दाखिल किया है और उसमें कार्रवाई शुरू है और उत्तर में हमने दिया है कि करीब कुत्ता वहीं से आता है जहां से आप समझो तो ये तो करीब करीब हमने तेरह लोगों पे पुलिस ने कार्रवाई किया पुलिस ने आपने जो बताया कि पुलिस कार्रवाई नहीं करती है तो तेरह लोगों के ऊपर हमने गुना दाखिल किया और उसमें से आठ लोग जमानत पर छुटे हैं और पांच लोग अभी कारागृह में बंद है और सन्मान्य सदस्यांनी एक कुत्ता गोळीच्या बाबतीत सांगितलं माझा एक प्रश्न त्यांना आहे की आपल्याला कुत्ता गोळी तर एक आहे मार्केटमध्ये एक गुत्ती, गुत्ती कुत्ती कुत्ती गोळी सुद्धा आहे कुत्ता गोळी म्हणजे स्ट्रॉंग आणि कुत्ती गोळी म्हणजे माइंड याची माहिती आपल्याला आहे का नंबर एक आणि नंबर दोनचा प्रश्न हा तसा प्रश्न अध्यक्ष महोदय हा तसा होम डिपार्टमेंट आणि हा प्रश्न अध्यक्ष महोदय फक्त भेसळी पुरता नाही हा अंमली पदार्थाच्या विक्रीचा प्रश्न आहे हा हा प्रश्न खऱ्या अर्थानं गृहमंत्र्याकडे झाला पाहिजे याच्यातला ऐंशी टक्के भाग आहे विक्रीचा आहे आणि भेसळीचा आहे दहा टक्के वीस टक्के हा चुकीनी तुमच्याकडे आला तरी तुम्ही उत्तर द्यायचा प्रयत्न करताय फक्त कुत्ता गोळी आणि कुत्ती गोळी याच्याबद्दल आपल्याला माहिती आहे का आणि ही गोळी कुठून येते त्याच त्याची तुम्ही माहिती घ्याल का नंबर दोन हा जरी प्रश्न गृह खात्याचा असला तरी माझा आपल्याला प्रश्न आहे यामध्ये नार्कोटिक ब्युरोचं जे मुंबईला सेंटर आहे सेंट्रल इंडियामध्ये एक सुद्धा एन सी सेंटर नाही त्याच्या बाबतीत तुम्ही मुख्यमंत्री गृहमंत्र्यावर चर्चा करून अशा पद्धतीने सेंट्रल इंडियाला सेंटर उघडणं अतिशय गरजेचं आहे कारण की नागपूर हे ट्रान्झिट सेंटर आहे अमली पदार्थाचं तिकडे तुमचा जबलपूर हैदराबाद ओडिसा आणि विशाखापट्टम म्हणून व्हाया नागपूर हे संपूर्ण अंमली पदार्थ सगळ्या महाराष्ट्रात जातात त्याच्यामुळे एन सी बीचं सेंटर नागपूरला उघडणार का आणि कुत्ता गोळी आणि कुत्ती गोळीची माहिती सर डिटेलमध्ये सभागृहाला द्यावी पण मंत्री महोदय आता जो शब्द वापरला जातोय कुत्ता गोळी किंवा कुत्ती गोळी या फॉर्म्युलेशनला काहीतरी सायंटिफिक नाव असेल ना, ना? मग त्या नावात आपण सर्व वापर करायला पाहिजे नाही नाही हे जे मी आताच मी सांगितलेलं आहे हे जे कुत्ता कुत्ता गोळीचं जे नाव आहे इंग्लिशमध्ये अल्प्रॅम झोलम टॅबलेट असं आहे अल्प्रॅम झोलम टॅबलेट असं प्रकारचं ते कुत्ता गोळीचा डेफिनेशन आणि हे आपण दुसरं जे सांगितले त्याच्याबद्दल मला माहिती नाही आहे माहिती घेऊन आपला पटलावर ठेवतो दुसरा म्हणजे आपण जे सांगितलेलं आहे की आपण एल एल सी पीचं आपण ऑफिस नागपूरमध्ये आपल्याला उघडता येईल का गृहमंत्र्याशी मी चर्चा करतो आणि काय आपल्याला त्याच्यामध्ये व्यवस्था करता येईल त्या दृष्टिकोनातून आम्ही जरूर व्यवस्था करतो